तो क्या आप लोगों को पता है एक कुत्ता कलर ब्लाइंड होता है। वो पूरी तरह से कलर ब्लाइंड नहीं होता है, लेकिन रेमो प्रेजेंट 7 कलर्स विब्रियो को वो अपनी आंखों से आइडेंटिफाई नहीं कर सकता, क्योंकि एक कुत्ता डार्क एंड लाइट ब्राउन, सेलेटिव एंड डार्क सेलेटिव और लाइट एंड डार्क येलो सिर्फ इन 3 कलर को देख सकता है। जैसे कि आप देख सकते हैं, हम इंसान इस दुनिया में मौजूद बहुत सारे कलर्स को देख सकते हैं। उन्हीं कलर्स को एक कुत्ता अपनी आंखों से दूसरे कलर्स में देखता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि कलर्स को पहचानने का काम आंखों में मौजूद माइक्रोस्कोपिक सेल्स जिसे कॉन्स कहा जाता है उनका होता है, और एक कुत्ते और दूसरे जानवरों में नंबर ऑफ कॉन्स इंसानों के मुकाबले कम होते हैं। इसलिए एक कुत्ता इस दुनिया को बहुत कम कलर्स के अंदर देखता है। अगर थोड़ी भी इन्फॉर्मेटिव लगे हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।